नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू हाईटेक वाला। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस इस्तेमाल होती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें, सबसे ज़्यादा जो इस्तेमाल होने वाली गैस है वो ये है R134A, जो कि सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है एलजी के फ्रिज में और जो है ओल्ड मॉडल कंप्रेसर में, जो भारी वाले आते थे। और जो इन्वर्टर मॉडल आ रहे हैं उनमें सभी में R600 ही आती है, और ये भी आती है कभी किसी किसी में R290, तो ये भी आती है। और अगर ये वाली गैस किसी में नहीं, किसी मैकेनिक के पास होती है, टेक्नीशियन के पास, तो वो ये डाल देते हैं, ये भी काम कर जाती है दोस्तों। हाइड्रोकार्बन, ये देख सकते हैं, ये भी गैस काम कर जाती है इसकी जगह पर। और दोस्तों और एसी में जो आती हैं वो और मॉडल हैं, अगले वीडियो में बताएंगे दोस्तों। और दोस्तों जानकारी कैसी लगी आपको, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।